Hello friends, how are you? A very good evening to everyone. So in the class that I'm taking up right now, we would basically be discussing the current affairs. The current affairs of the month of August will be discussed. And in this current affair, we would be covering the geography aspect, the environment aspect, and polity and IR. These three points we would be discussing, these three subtopics. That were news that were there. Month hai August 2020 ka. It's very, very important for prelims 2021 that is there. And everyone has to cover this comprehensively. One thing that we have kept in mind while covering this current affair is that we will be covering it to the point only. Faltu aage piche kuch dekhne ki zarurat nahi hai. For example, this, that, here and there. We are covering it to the point. Just तरीके से हमने, for example, we have covered the month of पहले September वाला हमने किया है and August का we have already covered August का पहले वाला part. That is basically the part of science and tech. These things would basically be have already been covered, and the next thing that we are covering in this month is basically geography, environment, and polity. Friends, I want to assure you one thing: a very good evening to everyone. Every class is being lined up. Okay. I would like to assure you one thing: either you are preparing for UPSC or PCS or for any other exam, current affairs it forms a very, very important aspect. That's always a very important aspect when you talk about the current affairs. An important aspect basically in the regard that points are coming. Current affair mein kya hota ki approximately 15% questions ya 15 question wo aate hi aate hain current affair se. At times it can be 20, at times it can be 12, it can be 25, kuch bhi ho sakta hai. That will depend upon the mood of the examiner ki kitne question wo aapko provide kar raha hai. Normally one problem that we face in the current affair is when the question comes basically in the statement type. Statement type mein, for example, certain name has been given and uske concept diya hota hai. And iske baare mein aapke teen statement puch lete hain. And then they ask which of the following is correct or which of the following is comparatively wrong. Therefore, in this regard, what we would be covering it in a pointer format only. Jitna aapko chahiye hoga, we would be covering it similar aspect. N number of times, what usually happens is, basically certain current affair come, koi, for example, koi point hai, news hai, Aadhaar ke baare mein aa gaya, ya for example, it can be any other news that can be there, that can definitely be asked. Wo definitely pucha jata, lekin kabhi pehle point mein aa gaya, dusre point mein, teesre, chauthe mein, ek mahine mein aa gaya, do mahine baad phir aa gaya, to jitna newspaper mein aa raha hai, aage peeche jitna aapko zarurat hai, we would be covering and your current affairs, watching the classes regularly and continuously will definitely be putting you in a very good position taki aapke current affair mein koi problem nahi aayegi. Haan ji, good evening. Atul, main aapko ek choti si advice karunga, kabhi Google Translate karke dekhna aap khud. Try to do Google Translation. Google Translate kariye usko. Aur uska matlab kuch aur hi nikalta hai. I can definitely accept ki kabhi kabhi ek do page mein, do char page ke baad ek aadha sentence kabhi galat ho sakta hai. But that does not mean ki pure ka pura Google Translation hai. Jo bhi hum translate karwayenge, itni jaldi translate tabhi karke dega agar wo Google Translate plus apna bhi thoda bahut dimag lagayega. Agar aap akela Google Translate karoge to do line bhi aapki sahi nahi aayegi. Haan, definitely mante hain kahin thoda bahut aage piche hota hai, but equally it is important in the regard ki pura Google Translate, har koi Google Translate hi karta hai to the point. Baat wo hai, hum maan lete hain, dusre mante nahi hain, lekin uske baad bhi wo Hindi medium wale hi usko padhte hain jo translators hote hain, and then they put it forwarded to us. Chalo ji, now we would be continuing with this. And last one thing I want to say, current affairs we are covering is very, very comprehensive. Aap kahin se bhi current affair dekh sakte ho. For example, any monthly magazine which is coming in the market, ja koi bhi hit magazine, hit aapke context mein, hamare context mein nahi hota, because hame kafi had tak realities pata hoti hai, bhi last year paper mein kuch aaya bhi tha ke nahi aaya tha usi hit mein se.
उसको कंपेयर कर लेना और हमारे इन टू द पॉइंट करंट अफेयर वाले को कवर कर लेना, उससे कहीं ज्यादा कवर होगा और उससे कहीं कम पेजेस में कवर करवाया जाएगा। दिस इज वन थिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, टू द पॉइंट पढ़ोगे तो इजिली वो कवर हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। पहले वी वुड बी डूइंग द ज्योग्राफी एस्पेक्ट। द फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कच्छ मेन लैंड फॉल्ट। देखो आपको किस कंटेक्स्ट में वो न्यूज में था दैट कैन बी आस्क्ड। फर्स्टली अगर कोई ज्योग्राफिकल लोकेशन है दैट कैन बी आस्क्ड, कहां से कहां तक स्ट्रेच होता है दैट कैन बी आस्क्ड, कुछ वहां पे रीसेंट पॉजिटिव डेवलपमेंट या कोई रीसेंट नेगेटिव डेवलपमेंट हुई है, वहां पे अकॉर्डिंगली द क्वेश्चंस कैन डेफिनेटली बी आस्क्ड। नो नीड टू बी सॉरी यार। देखो सीसेट की क्लास अभी स्टार्ट भी नहीं हुई है, ठीक है। द फर्स्ट क्लास विल बी एट 9 PM और 8 PM सॉरी 8 to 9:30। तो वो सर को आने तो दो, एक हमेशा ट्राई टू अकोमोडेट टू द थिंग्स, कोशिश करो कि अकोमोडेट करने की, क्योंकि अभी स्टार्ट ही नहीं हुआ है। जो भी सर स्टार्ट करवा रहे हैं ही इज कवरिंग वेरी वेरी कॉम्प्रिहेंसिवली और बहुत एक्सपीरियंस है उनको, ठीक है। तो जो भी है वो अकॉर्डिंगली कवर की कोशिश नहीं है। नाउ इट इज इन इज अ मेजर ईस्ट वेस्ट फॉल्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कितना है अप्रोक्सीमेटली, एक्सटेंड्स ओवर 150 किलोमीटर्स और कहां पे है, फ्रॉम लखपत टू बचाओ इन दिस रीजन। फ्रेजाइल क्रस्ट ऑफ द कच्छ होल्ड्स बेसिकली फोर मेजर फॉल्ट्स एंड द फोर मेजर फॉल्ट्स दैट आर देयर दे आर फ्रीक्वेंटली लिबरेटिंग एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ अर्थक्वेक, जिसकी वजह से कॉन्टिन्यूसली देयर डिफरेंट अर्थक्वेक्स दैट आर देयर। क्यों? बिकॉज मेजर ईस्ट वेस्ट ट्रेंडिंग फॉल्ट में आता है जो लखपत से बचाओ तक जाता है, अप्रोक्सीमेटली 150 किलोमीटर कंटेक्स्ट है। इसकी वजह से काफी टाइम यहाँ से एनर्जी रिपीट होती रहती है, फर्स्टली रिलीज होती रहती है, जिसकी वजह से अर्थक्वेक्स भी आती रहती है। तो आपको पता होना चाहिए फॉर एग्जाम्पल कच्छ मेनलैंड फॉल्ट कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड होता है, वो आपको पता होना चाहिए। गैलापागोस आइलैंड, इट इज बेसिकली एक प्रोविंस है इक्वेडोर की, जो फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स जो ज्योग्राफी मैपिंग या क्लास में उन्होंने करवाया हुआ है उनको पता है गैलापागोस कहाँ पे है। इट इज बेसिकली आइलैंड इक्वेडोर के लेफ्ट हैंड साइड पे आता है। न्यूज में क्यों था? न्यूज बिकॉज रिसेंटली चाइनीज शिप्स हैव बीन फाउंड इन दिस रीजन, इसकी वजह से फॉर अदर कंट्रीज उन दूसरी कंट्रीज के लिए इट इज बेसिकली अ कॉज ऑफ अ कंसर्न, दूसरी कंट्रीज के लिए कॉज ऑफ कंसर्न बना हुआ है। नाउ इसके बारे में अगर थोड़ा बहुत देखते हैं तो इट इज एन आर्किपेलागो ऑफ वॉल्केनिक आइलैंड डिस्ट्रीब्यूटेड ऑन आइदर साइड ऑफ द इक्वेटर इन द पैसिफिक ओशन, इक्वेटर के पास है। दैट इज देयर आइलैंड्स आर फॉर्म वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, they are formed at the meeting point of three tectonic plates that are teen tectonic plates ka wahan pe meeting point hai aur ye volcanic island hai, kaun kaun si, nazca tectonic plate, cocos and pacific, and it's situated at the crossroad of these three major pacific currents also, to yahan pe kafi for example tectonic plates milti hain teen। 1978 mein galapagos ko designate kar diya tha unesco world heritage site। Island is also known for having various endemic species. काफी यहाँ पे endemic species भी पाए जाते हैं, such as land iguana, giant tortoise, etc. They are basically found over there. News in the context that alert tha because the appearance of the Chinese fishing boats off its Galapagos Island, Ecuador के context में, दूसरी countries के context में भी था। हाँ जी बिल्कुल, अपनो वो तो तुहानू कल ही क्लास दे विच कहता सीगा कि अज रात तक वो अपलोड हो जाएंगे। नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है गैलापागोस आइलैंड दे कंटेक्स्ट दे विच। सेकंड थिंग उस तो भी इंपॉर्टेंट है, आहा इट इज बेसिकली फॉर्मड एट द मीटिंग पॉइंट ऑफ थ्री टेक्टोनिक प्लेट, एक बार देखो दैट इज नजका, कोकोस एंड पैसिफिक, इन्हों मिलके बनते हैं। इट इज गुरप्रीत क्लियर है साडी साइड तो, एक बार तुसी रिफ्रेश करके देखो तुहाडा भी ठीक हो जाऊगा। अरावली रेंज दे कंटेक्स्ट दे विच ग्रेट वॉल ऑफ अरावली, जिस तरह ग्रेट ग्रीन वॉल ऑफ अरावली, जिस तरीके नाल आपां कहिंदे ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है, जां चाइना वाले भी हुण ग्रीन वॉल काफी टाइम तक तो बिल्ट कर रहे हैं, उसे कंटेक्स्ट में चलते हुए व्हाट हैपेंड वाज दैट इट इज द ग्रेट ग्रीन वॉल ऑफ अरावली दैट वाज बिल्ट इज बीइंग बिल्ट 1600 किलोमीटर लॉन्ग है
It is 5 kilometer wide, basically extends from the corridor Aravali range, Gujarat se leke Delhi tak, that is basically being spread. That was there. So kitna hai 1600 kilometer hai, 5 kilometer wide hai from Gujarat to Delhi. Pehla point bahut hi hona chahiye. Implemented similar context, Great Green Wall of Sahara Africa, jo bhi basically they are also building, and it will act as a buffer against the pollution that is there. Very, very important. Great Green Wall of Aravalli. It is a very, very important concept that has been there. Second thing. Next is Zimbabwe. Landlocked country hai. Kahan pe? Southern Africa mein. It shares border with South Africa, Botswana, Zambia and Mozambique. Why it is important? Because yahan pe to chalo theek hai. It is important in the context of political development. 3 to 4 times in the last newspapers, so for example, the newspapers when they came in the month of August, 3 to 4 times Zimbabwe ka map ban ke wahan pe aaya hua tha. To us map se geography ke point of se important ban jata hai, basically in the regard ki batao ji Zimbabwe kaun kaun si country ko surround karta hai. That becomes very, very important. You need to understand. It was in news in the context that US imposed sanction on the allies of Zimbabwe's president. Wahan pe sanctions imposed gaye hain. Basically, jab ट्रंप की सरकार थी. नेक्स्ट इज मुल्ला परिया डैम दैट हैज बीन देयर. काफी बार आपने न्यूज में पढ़ा होगा. कहां पे बनता है? इट इज लोकेटेड एट द कन्फ्लुएंस ऑफ मुल्लयार रिवर एंड पेरियार रिवर केलियार, केरला में. पर मेंटेन कौन करता है इसको? तमिलनाडु में. बेसिकली इट इज इंपॉर्टेंट इन द कॉन्टेक्स्ट दैट इट वॉज गिवन ऑन अ लीज. फॉर एग्जाम्पल द डैम इज इन द स्टेट ऑफ केरला में है डैम, बट इसको तमिलनाडु को लीज में दिया हुआ है. When it was given, for example, 1886 for 999 years. This dam was basically given on lease 999 years ke context mein. Isko lease pe de diya gaya tha. Kab? 1886 ke context mein. Kerala gave it to Tamil Nadu. And Tamil Nadu therefore were permitted to generate power from the dam. And Tamil Nadu ko power de gayi thi. That they can be in a position to yahan pe power electricity bhi produce kar sakte hain. So aapko what can be the points that can be there in the question? Question kiska sakta hai? These two dams that will come important. First point. Second point, ye dam Kerala mein hai ya ye dam for example Tamil Nadu mein hai. Third thing, isko kahan pe hai aur isko operate kaun karta hai? This can be three different questions that can be asked over here. Friends, नहीं, speed तो is comparatively काफी slow है दलजीत. The notes वाले तो already गुरप्रीत सर का number दिता हुआ है. हाँ, current affair की class जिम्मे जिम्मे होंगे तो operate है, हो ही जाओगे. PDF class के इसी के link में मिल जाएगा, class के description के link में, लेकिन class के बाद मिलेगा. Mount Sinabog, basically it is बहुत ज़्यादा important है, because in the geographical location. ਇਸਦਾ ਵੀ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਦਾ ਮੈਪ ਦੇ ਕੰਟੈਕਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਮੈਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਹੋਇਆ ਆਏਗਾ. ਕਿਉਂ? ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦੀ ਵੋਲਕੈਨਿਕ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਦੈਟ ਵਰ ਟੇਕਿੰਗ ਪਲੇਸ. ਹੈ ਕਿੱਥੇ? ਇਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਦ ਨਾਰਦਰਨ ਪਾਰਟ ਆਫ ਸੁਮਾਤਰਾ, ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ ਵਾਲੇ ਦੇ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਸਿਨਾਬੋਗ ਇਜ਼ ਅਮੰਗ ਮੋਰ ਦੈਨ 150 ਐਕਟਿਵ ਵੋਲਕੈਨੋਜ਼ ਦੈਟ ਆਰ ਦੇਅਰ ਇਨ ਇੰਡੋਨੇਸ਼ੀਆ. ਐਂਡ ਵਾਈ ਸੋ ਮੈਨੀ ਐਕਟਿਵ ਵੋਲਕੈਨੋਜ਼ ਆਰ ਦੇਅਰ? ਬਿਕੋਜ਼ ਇਟ ਇਜ਼ ਲੋਕੇਟਡ ਇਨ ਦ ਪੈਸੀਫਿਕ ਰਿੰਗ ਆਫ ਦੀ ਫਾਇਰ. ਪੈਸੀਫਿਕ ਰਿੰਗ ਆਫ ਦੀ ਫਾਇਰ ਵਾਲੇ ਰੀਜਨ ਮੇ. प्रवीण एक बार आवाज चेक कर, ठीक आ रही है? हेलो, इज देयर एनी प्रॉब्लम इन द वॉइस? इट्स क्लियर? इफ एनी स्टूडेंट इज फेसिंग अ प्रॉब्लम प्लीज रिफ्रेश इट एंड इंक्रीज योर क्वालिटी. ओके, थैंक यू. ऑटोमेटिकली आपका हो जाए. कहाँ पे है? इट इज बेसिकली इन द रीजन ऑफ इंडोनेशिया, सुमात्रा रीजन पे. एंड यहाँ पे काफी एक्टिव वॉल्केनोज लाई करते हैं. व्हाई? बिकॉज़ दिस इज द रीजन दैट इज बेसिकली लाइंग इन द पैसिफिक रिंग ऑफ द फायर. व्हाट इज पैसिफिक रिंग ऑफ द फायर? जहां पे इतने वॉल्केनोज होते हैं. इट इज रप्टेड अगेन रिलीजिंग अ लार्ज अमाउंट ऑफ द कॉलम ऑफ गैस. इट इज बेसिकली ऑल्सो नोन एज द सर्कम पैसिफिक बेल्ट, भी इसको बोला जाता है. अलोंग द पैसिफिक दैट इज कैरेक्टराइज्ड बाई good number of active volcanoes and the frequent continuously earthquake that has taken place. The trace boundaries between, for example, tectonic plates, jiski wajah se itne yahan pe volcanoes hote hain, very, very important hai. Pacific hai, Juan de Fuca,
कोकूज इंडियन ऑस्ट्रेलियन प्लेट दैट इज देयर, नस्का नॉर्थ अमेरिकन एंड फिलिपिन प्लेट्स. व्हेन यू आर रीडिंग ज्योग्राफी इन दिस कंटेक्स्ट इट कंपैरेटिवली. हां जी करमजीत ठीक है, एंड बेस्ट ऑफ लक, बेस्ट ऑफ लक, गॉड ब्लेस यू. Therefore, you should know the question can be asked ki, for example, ring of the fire in this context, when you are covering geography, aap map dekh rahe hote ho, to wahan pe that becomes important part. Question can be there ki Pacific ja ring of the fire the context mein, which of these falling plates are basically trace the boundaries, tectonic plates are forming a part of this. A very, very important one which should. Milne ice shelf that has been there. It's second largest ice shelf that is there in the Arctic region, Arctic Ocean mein hai, and is situated in the northwest coast of Ellesmere Island. Aapko bas ye pata hona chahiye. Firstly, kyu news mein hai? Agar Arctic world region mein hai, and koi island ya kuch bhi shelf news mein hai, one thing will be that will be comparatively very very common. That can definitely be in the context of. It is losing its ice, or for example, it has collapsed approximately 40% of its area. Pata hona chahiye kahan pe hai. Boreal summer inter seasonal oscillation that has been there. And second point that becomes important is basically boreal summer inter seasonal oscillation and Madden Julian oscillation. News paper mein kafi jyada aata hai. क्या हुआ मुरारी लाल, नाउ व्हाट इज बेसिकली व्हेन टॉक अबाउट बोरियल समर इंटरसीजनल ऑसिलेशन, मूवमेंट क्या होता है, मूवमेंट ऑफ द हीट कहां पे मूवमेंट होती है, फ्रॉम द इंडियन ओशन टू द वेस्टर्न पैसिफिक ओशन. इंडियन ओशन से वेस्टर्न पैसिफिक या फॉर एग्जांपल जो साउथ ईस्ट एशिया उस वाले रीजन में मूवमेंट ऑफ द हीट फ्लो होता है एंड बेसिकली टेक्स प्लेस एवरी 10 टू 15 डेज 10-15 दिन के बाद ड्यूरिंग समर जून टू सितंबर. इसको बोलते हैं बोरियल समर इंटर सीजनल ऑसिलेशन पहला. और जब इसको फॉर ये होता है वाटर में इन ओशंस में, जब एटमोसफियर में होगा तो मेडियन जूलियन ऑसिलेशन, इट इज ओशनिक एटमोस्फेरिक फिनोमिनन. ये ओशन एटमॉस्फेयर फिनोमेनन होगा व्हिच विल बी अफेक्टिंग द वेदर अक्रॉस द ग्लोब. इट इज ब्रिंग्स द मेजर फ्लक्चुएशंस इन द ट्रॉपिकल वेदर बिकॉज देयर विल बी मूवमेंट दैट वुड बी टेकिंग प्लेस, मूवमेंट ऑफ द क्लाउड्स एंड अदर थिंग्स दैट वुड बेसिकली बी टेकिंग प्लेस फ्रॉम द ईस्ट टू द वेस्ट. इट कैन बी डिफाइंड एज एन ईस्टवर्ड मूविंग पल्स ऑफ द क्लाउड्स रेनफॉल विंड्स एंड प्रेशर नियर द इक्वेटर टिपिकली हर 30 से 60 दिन तक वो होता है. दैट इज फिर मूवमेंट कहाँ से होगा, ईस्ट फॉर एग्जाम्पल टूवर्ड्स ईस्ट मूवमेंट होगा फर्स्टली. सेकेंडली वाई टूवर्ड्स फर्स्टली पहला द फर्स्ट पॉइंट दैट वी डिड वाज बेसिकली द इंडियन ओशन से लेके वी वुड बी मूविंग टुवर्ड द वेस्टर्न पैसिफिक ओशन ड्यूरिंग दिस कॉन्टेक्स्ट. देयर वुड बी मूवमेंट ऑफ द हीट दैट वुड बी टेकिंग प्लेस इन द ओशंस. जब ओशन एटमॉस्फेरिक फिनोमेना हो जाता है उसको बोलते हैं मेडन जूलियन ऑसिलेशन, और पहले वाले को क्या बोलते हैं बोरियल समर इंटरसीजनल ऑसिलेशन दैट इज वेयर. तो मूवमेंट एक तो ओशंस में होगा, एक ओशन एटमॉस्फेयर के कॉन्टेक्स्ट में होगा. Indian the Pacific Ocean. Next is Adu Atoll that has been there. Now, इससे पहले समझने के लिए आपको पता होना चाहिए what is basically an atoll. होता क्या atoll? An atoll is a ring-shaped coral reef होगा that will basically surrounding a water body called a lagoon. कोई भी lagoon है, एक ring-shaped coral reef होगा that will be surrounding a water body. For example, आप उसको ऐसे ऐसे करके it would be surrounding in this regard. Called that would be called a lagoon. Adu Atoll, इसको Sinu Atoll भी बोला जाता है.
इट इज सदर्न मोस्ट अटॉल बेसिकली लाइंग इन द मालदीव्स रीजन. ये क्यों न्यूज में है? बिकॉज इंडिया एंड मालदीव्स ने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है कि 5 इको टूरिज्म जोन को हम डेवलप करेंगे अडू अटॉल में, बेसिकली ऑफ द आइलैंड नेशन. तो देयरफॉर दैट कैन बी एनी प्रॉब्लम टिल नाउ डेरा सच्चा सौदा. नहीं नहीं ओदे बारे तो नहीं, वो नहीं पूछेंगे, ऐसा कुछ नहीं पूछेंगे. नेक्स्ट इज डेथ वैली. इट इज बेसिकली अ डेजर्ट वैली दैट इज देयर इन ईस्टर्न कैलिफोर्निया यूएस. इट वाज इन न्यूज इन द कॉन्टेक्स्ट दैट इट हैज रजिस्टर्ड अ टेंपरेचर ऑफ 54.4 डिग्री सेल्सियस एंड दैट वाज द हॉटेस्ट that has been ever recorded on the earth. Death Valley में उसको हमें देखने को मिलता है. पता होना चाहिए बस कहाँ पे है US के context में. Desert Valley Eastern California US के context में. Next is Badbhuti project that has been there. कहाँ पे है? River नर्मदा के ऊपर है. Next is India's longest rope पे कहाँ पे है? It's a 1.8 किलोमीटर rope पे ब्रह्मपुत्र असम वाले region में है. वो आपको बस इतना पता होना चाहिए. Next is what is biochar. इट इज बेसिकली क्या होता है? बायोचार इज बेसिकली अ सॉलिड मटीरियल ऑब्टेन कहां से किया जाता है? ऑब्टेन फ्रॉम थर्मोकेमिकल कन्वर्जन ऑफ द बायोमास इन एन ऑक्सीजन लिमिटेड एनवायरमेंट. जब आप बायोमास को थर्मोकेमिकली कन्वर्ट करोगे एंड ऑक्सीजन इन ऑक्सीजन लिमिटेड एनवायरमेंट देर वुड बी लिमिटेड अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन दैट वुड बी देयर. इट इज मेड ऑफ बायोमास बाय पायरोलाइसिस. पायरोलाइसिस होता है basically the burning of something that is taking place at a very high temperature, usko pyrolysis bolte hain. Biochar may increase the following, iska benefit kya hoga? This can be definitely be asked aapko pointer format mein. Pehla ki biochar likh denge, iske advantages kya honge? 1, 2, 3, 4, which is correct, which is wrong. Soil fertility of the acidic soil can be made better, for example. Protection against soil-borne disease, जो soil से disease वो बच जाएंगे. Nutrient supply और ज़्यादा time तक nutrient रहेंगे. Soil की water holding capacity भी काफ़ी हद तक increase हो जाएगी. These are the benefits that are there. Next is Kavarati. Kavarati इस context में news में था because it was selected as one of the 100 cities that will basically be important in the context कि इसको हम स्मार्ट सिटी की तरह डेवलप कर दे. तो अगर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्या कावरत्ती को स्मार्ट सिटी डेवलप करने का अप्रूवल मिला है कि नहीं मिला? डेफिनेटली द अप्रूवल हैज बीन गिवन इन दिस रिगार्ड. रिसेंटली अ पायलट प्रोजेक्ट भी यहाँ पे चलाया गया था ऑन बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ रोडेंट्स. रैट्स को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं? कैसे करेंगे? बाई यूजिंग द बर्न ऑल्स दैट आर इन कावरत्ती आइलैंड्स ऑफ दैट हैव बीन स्टार्टेड. तो दैट इज टाइटो अल्बा, जो वहां पे यूजिंग द बर्न आउल्स होंगे उनको यूज करते हुए रैट्स को कंट्रोल करने की कोशिश करी जाएगी. बर्न आउल इट इज बेसिकली अ वाइड स्प्रेड आउल इन द इंडियन सब कॉन्टिनेंट. अगर IUCN कैटेगरी की बात करते हैं, इट इज कम्स इन द कैटेगरी ऑफ द लीस्ट कंसर्न अंडर द IUCN. लक्षद्वीप में देखोगे सिमरन? Any problem till now? Next is quality and IR. International Union for Conservation of the Nature. Ni absent kyun hona hai Supreet? Why do you want to be absent? You go with an intention that you are going to clear the exam. These thoughts ki I will not be able to reach and this and that, these thoughts should not even be passing your mind. Aapke mind ke aas paas bhi ye wale doubts nahi chahiye. Nahi Gurpreet, if we are basically talking about Kavarati basically in the context of smart city, to smart cities develop karna, 100 smart cities develop karna, to hamari government ka project hai na. Hum Supreet usi pehla attempt de chuke ki nahi ditta koi? फिर कैसे होगा टेंशन? इवन इफ यू आर कमिंग फ्रॉम, चलो कोई भी है, जब एक एग्जांपल लेके चलते हैं, यू आर कमिंग फ्रॉम अ जनरल कैटेगरी,
मेरे साहब जनरल कैटेगरी लिए भी 6 अटैम्प्ट तो हैगी है, तो 6 बार पेपर आने 15 साल लग जाएंगे, 12-13 साल लग जाएंगे। हाँ जी हेलो, 12-13 साल लग जाएंगे 6 बार पेपर आने लिए। रिलैक्स होके दो, मजे नाल पेपर दे के रहो, कोई चक्कर नहीं। ਘਰ ਦੇ ਡਰਾਈ ਜਾਂਦੇ ਵੈਸੇ ਚੱਲਦੇ ਆ ਪੀਪੀਐਸਸੀ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਵੈਸੇ ਚੱਲਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਇਹ ਪੀਪੀਐਸਸੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਜਾਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਤਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਨੋਟਸ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ, ਨੋਟਸ ਦਾ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ, ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਆਹੀ ਚੀਜ਼ ਅਪਲੋਡ ਹੋ ਜਾਊਗੀ। ਨੈਕਸਟ ਇਜ਼ ਪੋਲਟੀ, ਵਰਾਖਾ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟ, ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਇਹ ਅਰਬ ਵਰਲਡ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟ ਹੈ, ਫਸਟ ਨਿਊਕਲੀਅਰ ਪਾਵਰ ਪਲਾਂਟ ਆਫ ਦੀ ਅਰਬ ਵਰਲਡ। ਕਹਾਂ ਕਿਸਨੇ ਸਟਾਰਟ ਕੀਆ? ਬਾਈ UAE। What is the meaning of Warakha? Is basically blessing in Arabic. It is built, kisne kiya hai? By Korean company, Korea Electric Power Corporation. These two points, kahan pe hai? UAE mein. Who built it? Korea. Warakha nuclear power plant, very, very important. These three points, 1, 2, and 3, definitely can be there in the examiner pointer format. Which of the following are true about Warakha nuclear power plant or false? तो आपको ये तीनों के तीनों स्टेटमेंट पता होने चाहिए। ठीक है। Next is ITER, International Thermonuclear Experimental Reactor. Basically एक fusion reactor facility है. That is basically seen as a source of energy for the future. कि अगर future में nuclear fusion reaction से अपने energy produce करनी है, this is one of the biggest level of international thermonuclear experimental project that has been launched. कब launch किया था? 1985 में. Experimental fusion facility currently under consortium in Cadarache in France aims to improve the feasibility of nuclear fusion. कि क्या nuclear fusion future में क्लीन एनर्जी या फ्यूचर एनर्जी की तरह प्रमोट किया जा सकता है कि नहीं जा सकता। ITER मेंबर इंपॉर्टेंट कंट्री था, चाइना, यूरोपियन यूनियन, यूएस, रशिया, कोरिया, जापान, इंडिया, टोटल 35। एवरी कंट्री हैज सर्टन रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ प्रोवाइडिंग सर्टन थिंग्स टू ITER। फॉर एग्जाम्पल, इंडिया फॉर्मली ज्वाइंड इन 2005 एंड हैज द रिस्पॉन्सिबिलिटी। इंडिया की ड्यूटी क्या है? दैट इट वुड बी हैविंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ delivery of a cryoset that involve shielding, cooling, water system, cryogenic system, heating system, diagnostic neutral beam system, power supply system, and some diagnostic. This is the responsibility of India, that India would be providing these things at the ITER. फ्रेंड्स देखो, आई वुड रिक्वेस्ट एवरी स्टूडेंट कि इफ दीज करंट अफेयर्स आर नीडेड एंड इंपॉर्टेंट देन ओनली आई एम कवरिंग। हैड दीज करंट अफेयर नॉट इंपॉर्टेंट, अगर ये करंट अफेयर जरूरत ही ना होती तो मेरे को जी क्या जरूरत थी कि मैं करंट अफेयर आपके लिए करूं एंड देन करवाऊं। देयर वाज नो नीड फॉर मी टू कवर। तो ये तो पूछना ही गलत हो जाता है कि फॉर एग्जाम्पल कि ये करंट अफेयर जरूरी है कि नहीं जरूरी है। अगर नहीं जरूरी होते तो मैं करवाऊंगा क्यों? ठीक है, फर्स्टली क्या करना है क्या नहीं करना, देयरफॉर इंपॉर्टेंट है यार। अगर कुछ नहीं समझ आ रहा तो मेरे से 4 बार पूछो, आई विल बी देयर टू हेल्प यू आउट। लेकिन ऐसे क्वेश्चन मत पूछना ये अटेम्प्ट है, फॉर एग्जांपल कितने अटेम्प्ट है, किस क्या एज है, क्या ये इंपॉर्टेंट है, नहीं इंपॉर्टेंट तो एक सिंपल सी बात है, मैं करवाऊंगा क्यों। और दूसरी बात है यार, बड़े प्रैक्टिकल है, अगर मैं करवा रहा हूँ तो ये क्यों बोलूंगा भी नहीं इंपॉर्टेंट है, अगर उसको दूसरे एंगल से भी देखना चाहे तो। देयरफॉर इट बिकम्स इंपॉर्टेंट यार, बहुत इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यू हैव टू डू इट, इसके बिना गुजारा नहीं होगा। रिटर्डेशन ह्यूमन राइट काउंसिल दैट हैज बीन देयर। देखो जी, जब कोई बंदा नवा नवा बाबा बनता है ना, वो बड़ा पवित्र होता है, उस बाद लोग होंगे बाबा ऐ कर ला, बाबा ऐ कर ला, बाबा ऐ कर ला, और जिवें पंजाबी कहिंदे बाबे नूं उंगलां लाउण लग जांदे आ, सेम इज द केस। उस तों बाद बाबा भी थोड़ा जिहा फिर चकमा जिहा हो जांदा है। तो जिहड़े भी इंसान शुरुआत च कम कर रहा बड़ा प्योरिटी नाल करन दी कोशिश कर रहा हुंदा हैगा, ते उसे कंटेक्सट च मैं करवा रहा तुहानूं, तो ट्राई टू मेनटेन दैट थिंग ओनली।
ठीक है चलो, यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट काउंसिल ते जो भी करवा रहे हैं यार काफी ईमानदारी दे नाल करवा रहे हैंगा, विदाउट एनी नथिंग एंड तो बड़ी ईमानदारी यार, प्लीज तुसी जिन्ना करवा रहे हैं उन करन दी कोशिश करो ठीक है। चलो यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट काउंसिल रिसेंटली व्हाट इट वाज न्यूज इन द कॉन्टेक्स्ट दैट यूनाइटेड नेशन ने के सेक्रेटरी ने अर्ज किया था यूनाइटेड नेशन मेंबर को कि क्यूबा की सपोर्ट, क्यूबा वांट टू ज्वाइन द ह्यूमन राइट काउंसिल और उसको आप सपोर्ट ना करो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट व्हाट इट वाज सेड दैट कि क्यूबा की सेल ऑफ द मेडिकल सर्विसेज इज बेसिकली एज अ फॉर्म ऑफ द ह्यूमन ट्रैफिकिंग, कि क्यूबा वाज अक्यूज्ड ऑफ ह्यूमन ट्रैफिकिंग इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द मेडिकल सर्विसेज के कॉन्टेक्स्ट में, जिसके कॉन्टेक्स्ट में क्या बोला गया था कि इफ क्यूबा वांट्स टू एंटर द ह्यूमन राइट काउंसिल उसकी सीट, उसके बिड को स्टॉप किया जाए। तो आपको क्वेश्चन क्या बनता है, कौन सी कंट्री के बिड को स्टॉप करने की बात हो रही थी पहली बात, एंड सेकेंडली द सिस्टम दैट वॉज देयर वॉज बेसिकली की वट वॉज द रीजन ह्यूमन ट्रैफिकिंग। फिफ्थ वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस ऑफ स्पीकर्स ऑफ पार्लियामेंट ऑर्गेनाइज करी गई थी बेसिकली जॉइंटली बाय इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन एंड पार्लियामेंट ऑफ ऑस्ट्रिया सपोर्ट ऑफ यूनाइटेड नेशन कॉन्टेक्स्ट में। व्हाई इट वाज देयर, बेसिकली द कॉन्टेक्स्ट दैट दे वांटेड टू स्ट्रेंथन द मल्टीलेटरलिज्म एंड इंटरनेशनल कोऑपरेशन, दैट हाउ वी कैन बी इन अ पोजीशन टू बिल्ड अ बेटर वर्ल्ड, हाउ वी कैन बी इन अ पोजीशन टू प्रोवाइड डेमोक्रेसी टू द वर्ल्ड and to different countries in a comparatively better way, and kaise hum ek dusri country se seekh sakte hain, how we can learn from it. Inter-parliamentary union kya hai, it was basically established in 1889 as a global organization of parliamentary, it is a very very important, ye permanent observer status hai iska United Nation General Assembly ko, aur headquarter kahan pe hai, it is in Geneva Switzerland, basically inter-parliamentary union ka very very important point. This one question has already been asked in UPSC regarding inter-parliamentary union. It can again be asked. Rules for the administration. The Praveen ji, kya ho gaya? Theek hai. Rules for the administration of UTs of Jammu and Kashmir. Recently, it is an important in the context. And definitely. Recently, it is important in the context ke Ministry of Home Affairs ne kuch rules issue kare hai Jammu and Kashmir ke context mein. What is the power of the Lieutenant Governor of Jammu and Kashmir regions? Now, for example, on the other hand, what will be the power of the Chief Minister and the Council of Ministers? And if there is a problem between both of them, agar problem hai lieutenant governor ke context mein aur chief minister ke context mein, to whatever will be the advice, the decision that will be given by lieutenant governor, jo decision lieutenant governor dega, that decision will basically be considered as final decision that can be there. Has notified the rules that specify the functions of lieutenant governor and ministry. Under the rules, police, public order, all India services, anti-corruption, they will be basically falling under the executive function of lieutenant governor. Ye pure ke pure function kiske hai, for example lieutenant governor ke context mein hai, kaun se, I will repeat it again, the power for example police, public order, all India services and anti corruption, very very important, charon ke charon points aapko pata hona chahiye. Firstly, second thing, that will fall under the executive functions of lieutenant governor, implying that the chief minister or council, they will be having no say in the function. Unme, they will not be having the power to say regarding public order, police, all India services and corruption. A proposals or matter, if they are affecting or they are likely to affect the peace of the UT or any other interested minority community, ho gaya, scheduled caste, ho gaya, scheduled tribe, ho gaya, backward classes, as that should essentially be, usko agar kuch bhi mudda aa raha hai, कि वहां पे जम्मू एंड कश्मीर रीजन की यूटी की पीस को इफेक्ट किया जा रहा है, मुद्दा कौन सा हो सकता है, फॉर एग्जांपल माइनॉरिटीज का, शेड्यूल्ड कास्ट का, शेड्यूल्ड ट्राइब का, या फॉर एग्जांपल बैकवर्ड क्लास का, अगर इनका कोई भी मुद्दा वहां पे आ रहा है, द मैटर विल बेसिकली बी सबमिटेड टू द लेफ्टिनेंट गवर्नर, कहां के, थ्रू द चीफ सेक्रेटरी अंडर द इंटीमेशन ऑफ
CM before issuing any order. Directly, the CM will not be issuing any order. The things would basically be submitted to the Lieutenant Governor through a secretary. Agar there is a difference of opinion between Lieutenant Governor on the one hand and the Minister on the other hand, aur koi bhi decision nahi aa saka in one month, then the decision of the Lieutenant Governor will be comparatively considered as final. Agar in muddo mein, those issues which are affecting the peace, if there is no consensus is coming between the Lieutenant Governor and the Minister in 1 month, the jo bhi decision Lieutenant Governor lega, that decision will basically be considered as final. Next, high impact community development project that has been there. Ye India aur Maldives ke context mein hai, that we want to set up a neighborhood fishing processing plant, India and Maldives. Aapko question pucha ja sakta hai ki, for example, kaun kaun si countries ke beech mein agreement hua hai in the context of high impact community development project. India Maldives fish processing plant develop karna hai. Israel UAE deal hum already ek bar pehle kar chuke hain, that is also referred to as we have already covered diplomatic relations, also known as Abraham Accord. Jo international organizations wali maine class li thi, usi mein same cheez karwai thi, that now Israel and UAE, they are trying to develop good relations basically in the West Asia, and UAE has become the third country to develop good relations. Isse pehle, for example, Egypt and Jordan has already developed good relations. Development Partnership Fund, India UN Fund. Basically, why it is being there? It is a fund that has been established with a consensus, with a view that supported by central government, implement conquering United Nations system. That South-South cooperation, just southern part of the continent, is a north side equator, ke north wale, south side equator, ke south wale. What they would be doing is jointly, everyone, this southern owned development, southern owned project, southern led, southern transformation should be done. Support by central government, United Nations system karega, southern owned, southern led, southern demand driven transformation, sustainable development project will be in the developing countries. United Nations agencies will be implementing in close collaboration, alag alag countries ke jo collaboration or partnership ke saath, these projects will basically be implemented. BRICS innovation ways. It is important in the regard that China ne isko propose kiya hai, that the country should be coming forward and cooperating. Kis mein? 5G or artificial intelligence mein cooperation among the five BRICS countries. So aapko question pucha tha, BRICS innovation base kisne propose kiya, pehla point. The second point that can basically be asked in the regard, ki kis mein cooperation hai? 5G and artificial intelligence mein cooperation ki baat ho rahi hai. Any problem till now? BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, a group of five countries. Next, Togo. We have already covered once that Africa has ended this problem of sleeping sickness, or for example, African trypanosomiasis, sleeping sickness. And konsi country hai Africa mein? It is Togo, has become the first country in Africa to eliminate sleeping sickness. Very important. CARICOM community. Basically, group of countries, 20 countries that was formed in 1973 for the development of this region as a whole. 15 member states and 5 associates. That they wanted to promote economic integration and cooperation among the members to ensure that the benefits of integration is shared equitably
with everyone, and they are also looking that if we are forming a foreign policy, we should be forming a foreign policy collectively. Member countries, for example, Antigua and Barbuda, Bahamas, Barbados, and these are the members that are there. Headquarter Georgetown, Guyana, officially United Nations observer, are very, very important. Next is Ayuraksha. It is an All India Institute of Ayurveda, ek hai, or on the other hand, Delhi Police, do nam mila ke. Introduced kiya hai, kiske liye? Police personnel ke liye, under which Ayurveda medicine will be provided to approximately 80,000 personnel of Delhi Police. So Ayuraksha kya hai? Ye for the Ayurveda aur Delhi Police ka ek joint effort hai, the Ayurvedic medicine 80,000 police walon ko comparatively provide kari jayegi. 80,000. Rules of region. Rules of region and certificates of region. Normally, ek simple sa shabd hai, rules of region. Bhi kahan se ye product origin hua hai? Certificate, usi cheez ka certificate de diya jata hai, so that it can basically be exported to other countries also. Rules of region are criteria prescribed to determine the national origin of an imported product in a country. Bhi kahan se bhi ho sakta hai. Certificates declare the kahan ki nationality hai and the content, what is the content of the product, and also serve as a declaration by the exporter to satisfy the customs or, for example, trade requirement. Customer side a custom duty has a trade king tax mein that we are a country, nationality yahan se aa raha hai. This is the content by using which the product has been prepared taki aap justify kar sako, and you can also be in a position to export also. So this was a certificate of origin, aur dusra tha rules of region. NDC, Transport Initiative for Asia. Basically, what is being developed is that different countries in the region, they want to promote transportation sector, comprehensive transportation, but in a comparatively sustainable way, in which India, China, and Vietnam ne bola hai ki sustainable, decarbonize kar denge hum transport sector ko 2020 se leke 2024 tak, Vietnam and China, India. India, China, and Vietnam. NDC, Transport Initiative for Asia, very, very important. Two things can be asked in this regard. The first point that can be asked is, which countries are there, firstly. Secondly, when they are talking about decarbonizing, that we want to decarbonizing transport, the time period kya fix kiya hua, that is basically to be taken into consideration. So, dono cheez aapko pata hona chahiye, very, very important. Jai Jetli Task Force of Women and Child Development ke context mein, ye kya dekhega? It will be issuing the issues of infant mortality rate ho gaya, MMR ho gaya, TFR ho gaya, sex ratio at birth ho gaya, child sex ratio and other issues, health or nutrition ke issue ko dekhenge. Aapko pucha ja sakta hai, Jai Jetli Task Force kiske liye hai, kisne set up kiya hai? Ministry of Women and Child Development ne isko start kiya hai. IMR, MMR, child sex ratio, birth rate, us sab ko aapko pata hona chahiye. Decarbonize ka matlab, decarbonize ka basically matlab hota hai ki jaise pollution comparatively carbon pollution na ho. RC Kuhad expert committee kiske hai ki ye dekhne ke liye ki what is the impact of COVID-19 on higher education. In context mein RC Kuhad expert committee uthai gayi hai, very important. Next is BRICS innovation base, abhi hum already kar chuke hain, repetition hogi. Teesta river dispute, kon kon si countries ke beech mein hai, between India and Bangladesh, aapko pucha ja sakta hai. Teesta river dispute kon si countries ke beech mein, it is between India on the one hand, Bangladesh. Teesta river kon si river ki tributary hai, Brahmaputra, also known Brahmaputra ko Bangladesh mein kya bolte hai, Yamuna, that is there. पता होना चाहिए. कामात कमेटी बेसिकली टू सजेस्ट कि फाइनेंशियल पैरामीटर्स की अगर स्ट्रेस्ड एसेट के साथ डील करना है, वेर ये पहले भी हम कर चुके हैं, स्ट्रेस्ड एसेट के साथ हमने डील करना है, इन दैट रिगार्ड व्हाट पैरामीटर. द कोविड 19 के कंटेक्स्ट में काफी कंपनीज का बुरा हाल हो गया है. एसेट अपने, फॉर एग्जाम्पल बैंक से लोन लिया, वो रीपे नहीं कर पा रहे. What is the method in which we should basically be dealing with these countries? Uske liye Kamat committee bithai gayi, KV Kamat committee, very important.
नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी। बेसिकली एक बॉडी है, इंडिपेंडेंट बॉडी दैट वुड बी कंडक्टिंग एग्जाम, रिक्रूटमेंट पोस्ट के लिए एग्जाम कंडक्ट करेगी नॉन गजेटेड पोस्ट के लिए। एक रजिस्टर्ड सोसाइटी है, अंडर द सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट बना गया, एग्जाम जो भी करवाया गया, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट जो भी करवाया जाएगा, साल में दो बार करवाया जाएगा, 12 अलग अलग लैंग्वेजेस में करवाया जाएगा एग्जाम। एंड थर्ड पॉइंट, जो भी आपका स्कोर होगा दैट विल बी रिमेनिंग फॉर 3 ईयर्स, 3 साल तक उस स्कोर की मान्यता होगी। एंड 3 साल के बाद अगेन इफ यू वॉन्ट टू अप्लाई फॉर द जॉब then again you have to give the exam. Therefore, National Recruitment Agency, very, very important. Non-gazetted post, twice a year, ek society hai, registered society hai, 12 languages mein aur 3 saal. Very, very important point. Agriculture Infrastructure Fund. Every nation want to develop its agriculture. And every nation want to develop infrastructure regarding agriculture also. In this regard, certain funding facilities would be given by the government in the context, not only post-harvest, but agricultural context mein, jo bhi infrastructure development ki jarurat hai, Atam Nirbhar ke context ke under, we would be compatible developing it. It will be providing a medium and a long-term debt financing facility, investment, viable project mein. Kahan pe? Basically, post-harvest management. Infrastructure and community farming assets through interest subvention would be given and financial support bhi di jayegi. 1 lakh crore will be provided, has been given, and 1 lakh crore milega to the banks and financial institution. Interest kitna hoga? Subvention of 3% per annum in loan if you are taking a loan of up to 2 crore rupees. National Council for Transgender, basically a council has been set up by Ministry of Social Justice and Empowerment ki transgender ke context mein unko agar koi bhi problem aa rahi hai, it would be reporting to this National Council for Transgender and that would be taking steps in this regard. Ab news mein kyun hai ya aapko kyun pata hona chahiye? Because Union Minister of Ministry of Social Justice and Empowerment iska chairman hoga. This is the reason ki aapko iska for example a news karwai gayi hai. Chairman kaun hoga? Union Minister of Social Ministry Social Justice Empowerment. Innovation Challenge Fund. Ek basically challenge fund hai, kisne launch kiya? It has been launched by UK. Basically in the context that how we can be in a better position to deal with COVID-19 post COVID-19 pandemic situation aur climate change ki context mein hum better kis tarike se deal kar sakte hain, iske context mein the fund has been launched. Grant under the fund are a part of initiative under the tech partnership known as tech clusters Indo or UK ke beech mein. Next is Mandarin. Basically it is a language of China, the language that is basically used as government in China or majority spoken and Taiwan. Jab Hong Kong ki baat karte hain, Macau ki baat karte hain, the local dialect that is Cantonese is more often used. So yahan pe agar Hong Kong ki baat karte hain, it is this language. Aur agar China mainland aur Taiwan ki baat karte hain, it is Mandarin that is basically used. Do teen baar news mein aa raha tha, isliye phir ye karwa diya gaya. Agriculture export, very, very important here. Under this, that we want to increase the export basically of the products that are related to agriculture. Aur yahan tak ki double kar dena hai, 30 billion hai jo 2018 se lage 60 plus billion 2022, and we will be taking it to $100 billion in the next 5 years and thereafter. 2020 tak humne $60 billion karna hai, and 2025 tak ab simple bhasha mein samajh ke chalo ki we will be leading it to $100 billion that we would be exporting. Alliance to End Plastic Waste, already we have covered. Non-profit organization hai, 2019 mein found kari gayi thi Singapore mein, ki that we will be in a position to deal with the millions of tons of plastic waste that is entering into the oceans every year. Aur kyun news mein hai, presently it is working on project Aviral. Kisko hai? Ganga ko clean karne ke liye, Singapore ke context mein hai project Aviral. Any problem till now?
हाँ बिल्कुल परविंदर, उस लई तुसीं जे आह चलो ठीक है, दिस इज करंट अफेयर इज वन थिंग, देर इज वन बुक कॉल्ड इंडिया एयर बुक। इंडिया एयर बुक में दो तीन पेज में दिया हुआ है इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट्स दैट आर रिलेटेड टू देम, तो वो भी सभी करने की जरूरत नहीं है। और उसमें भी कुछ कुछ जो आपको लगता है कि कंफ्यूजिंग है, जैसे फॉर एग्जांपल मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है या कुछ और है, जो कंफ्यूज ना वो कर लो, बाकी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इट्स वेरी सिंपल टू डू इट। जसविंदर, इट इज फॉर द रीजन कि वी आर डूइंग करंट अफेयर, एंड करंट अफेयर एक ऐसी चीज है जो को प्रीलिम्स में टू द पॉइंट ही आपको आना चाहिए। इसमें बेसिकली इन द रिगार्ड दैट करंट अफेयर्स व्हेन इट इज बीइंग कवर्ड, इसमें छोटा छोटा पॉइंटर फॉर्मेट में होता है, वही आपको समझाना होता है और वही पढ़ना होता है, इसलिए टू द पॉइंट ही करना जरूरी है इन द कंटेक्सट। और अगर ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बताएंगे उसमें से बोलेंगे ये दो लाइन इंपॉर्टेंट, आपको उसका कुछ फायदा नहीं होगा, टू द पॉइंट ही करना फायदा। ग्लोबल स्नो लेपर्ड एंड इकोसिस्टम प्रोटेक्शन प्रोग्राम, GSLEP, बेसिकली हाई लेवल इंटर गवर्नमेंट अलायंस है। किसका? 12 कंट्रीज जहां पे स्नो लेपर्ड्स पाए जाते हैं। बेसिकली जो हम बात कर रहे हैं, इंडिया, नेपाल, भूटान, किर्गिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, रशिया, मंगोलिया एंड दीज कंट्रीज, उज्बेकिस्तान, इट इज बेसिकली फाउंड। ना व्हाट इज द फोकस? आपको सीधा सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कितनी कंट्रीज में, बेसिकली 12 में। फोकस क्या है? दैट वी वुड बी ट्राइंग टू क्रिएट अवेयरनेस एंड अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने की कोशिश करेंगे दैट हाउ द प्रोटेक्शन ऑफ स्नो लेपर्ड इज इंपॉर्टेंट बेसिकली इन द कंटेक्स्ट ऑफ प्रिजर्विंग ऑफ द इकोसिस्टम। अलायंस टू एंड प्लास्टिक वेस्ट आपको अभी बताया है, अलग अलग एरियाज में फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर इनोवेशन यहाँ पे काम करता है। हुगली आहुलॉक गिवन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट जब आप पढ़ते हो, फॉर एग्जाम्पल। हाँ जी हाँ जी, सब कुछ मिलेगा। हुगली गिवन, जब एनवायरमेंट पढ़ते हो, एंडेंजर्ड स्पीशीज, तो वहां पे डेफिनेटली इसका पढ़ते हो। इट इज अ नेटिव, कहाँ पे है? बांग्लादेश, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया एंड साउथ वेस्ट चाइना, वहां का नेटिव है। इट इज अ डायरनल, दैट इज बेसिकली एक्टिव ड्यूरिंग द डे, दिन में जागते हैं। एंड अबोरियल, दे कहाँ पे रहते हैं? बेसिकली दे स्टे ओनली ऑन द ट्रीज। नॉर्थ ईस्ट इज बेसिकली अ होम टू वेस्टर्न हुलॉक गिबन। देखो वहां पे वेस्टर्न हुलॉक गिबन और ईस्टर्न हुलॉक गिबन बोथ आर बेसिकली बीइंग फाउंड। व्हेन यू टॉक अबाउट वेस्टर्न हुलॉक गिबन, इसका जब IUCN रेड लिस्ट कैटेगरी है, इसको क्या कैटेगराइज किया? एंडेंजर्ड। इट हैज बेसिकली बीन कैरेक्टराइज एज एंडेंजर्ड स्पीशीज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, इनहेबिट्स ऑल द स्टेट्स ऑफ नॉर्थ ईस्ट, में हर स्टेट में पाया जाता है। रिस्ट्रिक्शन बिटवीन द साउथ ऑफ द ब्रह्मपुत्र रिवर एंड ईस्ट ऑफ दिबांग रिवर, दिबांग और ब्रह्मपुत्र के बीच में कंटेक्स्ट में पाया, साउथ ऑफ ब्रह्मपुत्र और दिबांग रिवर के ईस्ट में, वहां तक ये पाया जाता है। व्हेन टॉक अबाउट ईस्टर्न हुलॉक गिबन, वेस्टर्न की है एंडेंजर्ड, जब ईस्टर्न की बात करते हैं, इट इज बेसिकली कैटेगराइज्ड एज वल्नरेबल, इसको वल्नरेबल कैटेगराइज किया IUCN कैटेगरी में। स्पेसिफिक पॉकेट्स अरुणाचल प्रदेश और आसाम में पाया जाता है, वेस्टर्न वाला एवरी स्टेट, हर स्टेट में पाया जाता था, और यहाँ वाला असम में पाया जाता है, एंड इन साउथ चाइना एंड नॉर्थ ईस्ट म्यांमार आउटसाइड इंडिया इस रीजन में पाया। व्हेन टॉक अबाउट शेड्यूल वन ऑफ इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात करते हैं, जो 1972 वाले की बात करते हैं, इट इज लिस्टेड बेसिकली इन द शेड्यूल वन ऑफ दैट लिस्ट। साइंस एंड टेक की करंट, हाँ जी करंट अफेयर कवर होगा, चाहे साइंस एंड टेक है चाहे कुछ भी है, करंट अफेयर विल बी। कोई नहीं जी, कोई नहीं, जेड़ा नहीं है वो पा देंगे। फ्लैश ड्रॉट, बेसिकली देयर वुड बी अ रैपिड ऑनसेट, बारिश होगी और उसके बाद ही देयर वुड बी हाई अमाउंट ऑफ एवपोट्रांसपिरेशन दैट वुड बी टेकिंग प्लेस। बहुत ही जल्दी से हाई टेम्परेचर की वजह से वहां से एवपोट्रांसपिरेशन भी हो जाएगा, ड्यू टू हाई टेम्परेचर, विंड्स एंड इनकमिंग सोलर रेडिएशन एंड फ्लैश ड्रॉट। वहां पे फ्लैश आएगा, एकदम पानी बढ़ेगा, पानी गिरेगा, बारिश होगी, उसके बाद टेम्परेचर, विंड्स एंड अदर कंडीशन की वजह से एकदम वो एरिया सूख भी जाएगा, ड्रॉट भी हो जाएगा। एसोसिएटेड विद लो मॉइस्ट सॉइल मॉइस्चर, एक्सट्रीम हीट वुड बी देयर एंड हाई अमाउंट ऑफ एवपोट्रांसपिरेशन वुड बी देयर। द फ्लैश ड्रॉट कॉज्ड बेसिकली एनोनिमसली हाई टेम्परेचर, ऑल्सो नोन एज
हीट वेव फ्लैश डॉट्स भी इसको कंपैरेटिवली बोला जाता है. आपको पता होना चाहिए दैट देयर वुड बी रैपिड ऑनसेट एंड देन इंटेंसिफाई भी हो जाएगा. डोले इट इज बेसिकली वाइल्ड डॉग है, एशियाटिक वाइल्ड डॉग, इंडियन वाइल्ड डॉग भी बोला जाता है, विस्लिंग डॉग भी बोला जाता है, रेड डॉग, माउंटेन वॉल्फ, अलग अलग नाम से बोला जाता है. इट इज ए सोशल एनिमल. कहाँ पे पाया जाता है? साउथ ईस्ट एशिया, साउथ एशिया और सेंट्रल एशिया में. ऑलरेडी अ क्वेश्चन हैज बीन आस्क्ड, ऑलरेडी अ क्वेश्चन हैज बेसिकली बीन आस्क्ड इन यूपीएससी रिगार्डिंग डोले. अगेन इट कैन बी आस्क्ड. आईयूसीएन कैटेगरी इसका एंडेंजर्ड है. जब आप वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात करते हैं शेड्यूल टू में आता है. जब साइट्स की बात करते हैं तो अपेंडिक्स टू में इसको लिस्ट किया गया है. ऐसे ही सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन कैन बी देयर. फ्लैश ड्रॉट वाला कह रहे तुसी अलवी? नॉर्मली बारिश होगी देन देयर वुड बी, जैसे ही बारिश होगी पूरे का पूरा कुछ टाइम है वो एरिया सूख भी जाएगा बिकॉज ऑफ द हाई टेम्परेचर विंड्स एंड अदर थिंग. उसी चीज को बोलते हैं. नेक्स्ट पापम रिजर्व फॉरेस्ट कहाँ पे है? इट इज इंपॉर्टेंट फॉरेस्ट इन बर्ड एंड बायोडाइवर्सिटी एरिया. पाया कहाँ पे जाता है? इट इज बेसिकली इन द कंटेक्स्ट ऑफ अरुणाचल प्रदेश बिटवीन ईटानगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी एंड पक्के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दैट इज बेसिकली बीइंग फाउंड इन द रीजन ऑफ आंध्र प्रदेश. नेक्स्ट इज लेड पॉइजनिंग. लेड की वजह से पॉइजन हो जाना नेचुरली अकरिंग एलिमेंट है लेड. कहाँ पे पाया जाता है? इट इज फाउंड इन स्मॉल अमाउंट इन द अर्थ क्रस्ट में पाया जाता है. नॉट ओनली अर्थ क्रस्ट बट ऑल्सो अपने घरों में भी, फॉर एग्जाम्पल पेंट्स में, सेरेमिक में, बैटरीज में, गैसोलीन में, प्लम्बिंग मटीरियल पाइप्स में पाया जाता है, अमोनिया में, कॉस्मेटिक्स में. एक बार यूपीएससी में क्वेश्चन ये भी आ सकता था, आ चुका है दैट इन विच ऑफ द फॉलोइंग यू विल बी फाइंडिंग लेड. लेड आपको किस किस में मिलेगा? तो वहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, यू शुड बी नोइंग ऑल दिस थिंग्स. इट इज अ पोटेंट न्यूरोटॉक्सिन. अगर लेड फॉर एग्जाम्पल होगा तो थोड़ा सा न्यूरोटॉक्सिन आपके दिमागी तौर के ऊपर भी कोई प्रॉब्लम हो जाती है या ब्रेन इफेक्ट हो जाता है. अकॉर्डिंग टू WHO इट इज वन ऑफ द 10 केमिकल्स दैट आर बेसिकली अ मेजर कॉज ऑफ अ कंसर्न इन द कंटेक्स्ट ऑफ पब्लिक हेल्थ. मैंग्रोव्स इन इंडिया एक स्ट्रेट फॉरवर्ड है. कहाँ पे पाया जाता है मैंग्रोव्स? मैंग्रोव फॉरेस्ट सबसे ज्यादा वेस्ट बंगाल, देन गुजरात एंड अंडमान निकोबार. डेंसिटी कहाँ पे है? सुंदरबंस, उसके बाद कोरिंगा, फिर बिटरकनिका में. मैक्सिमम इंक्रीज रिसेंटली किसमें हुआ है? सबसे ज्यादा हुआ है गुजरात, गुजरात के बाद महाराष्ट्र और महाराष्ट्र के बाद उड़ीसा. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आपको डायरेक्टली एक स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है एंड यू नीड टू लर्न दिस बाय रोट. आपको रट्टा मारना इस चीज का पता होना चाहिए. नाउ बायोफ्यूल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. व्हेन यू टॉक अबाउट बायोफ्यूल्स इट इज इंपॉर्टेंट इन द रिगार्ड दैट यू शुड बी नोइंग एंड यू शुड बी अंडरस्टैंडिंग द डिफरेंट जनरेशंस ऑफ बायोफ्यूल दैट आर देयर. इनिशियल फेज में दे वर बेसिकली प्रोड्यूस्ड फ्रॉम फॉर एग्जाम्पल द फूड सोर्सेज. अब नॉन फूड सोर्सेज से भी वो प्रिपेयर करने कर रहे हैं. द लिक्विड सॉलिड और गैसियस फ्यूल्स प्रोड्यूस्ड बाय फ्रॉम बायोमास रिसोर्सेज क्लासिफाइड एज फर्स्ट जनरेशन. फर्स्ट जनरेशन बायोफ्यूल बोला जाता है ड्राइड फ्रॉम सोर्सेज फॉर एग्जाम्पल शुगर, स्टार्च, एनिमल फैट या वेजिटेबल ऑयल से. जिसकी वजह से प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि दैट इफ वी आर यूजिंग फॉर दीज पर्पस देन इट वुड कंपैरेटिवली बी अफेक्टेड, तो उसका कमी हो जाएगी. इसकी वजह से जब सेकंड जनरेशन की बात आई वी आर सेइंग दैट वी वुड बी प्रोड्यूसिंग फ्रॉम नॉन फूड क्रॉप. हम नॉन फूड क्रॉप से करेंगे दैट वुड बेसिकली बी सेलुलोसिक बायोफ्यूल बेस्ड बायोमास स्टॉक्स ऑफ वीट या कॉर्न. बाद में नीचे बच जाता है उससे हो जाता है. वुड से होगा फॉर एग्जाम्पल बायो हाइड्रोजन, बायो मेथेनॉल एवरीथिंग वुड बी प्रोड्यूस होगा. जब थर्ड जनरेशन की बात करते हैं, फोर्थ जनरेशन की बात करते हैं किससे? जेनेटिकली मॉडिफाइड एल्गे टू इनहेंस बायोफ्यूल प्रोडक्शन. देयरफॉर इट कंपैरेटिवली बिकम्स इंपॉर्टेंट. जब फर्स्ट जनरेशन है फ्रॉम द फूड सोर्सेज, सेकेंड जनरेशन फ्रॉम नॉन फूड सोर्सेज,
थर्ड फॉर बेसिकली फ्रॉम एल्गे एंड फोर्थ जेनेटिकली मॉडिफाइड एल्गे. इन द कंटेक्स्ट की डू वी आर रैपिडली डेवलपिंग अपॉन द टेक्नोलॉजी, किस तरीके से इसको यूज किया जाता है. नेक्स्ट इज लेपर्ड. IUCN रेड कैटेगरी में इसको वल्नरेबल बोला जाता है. वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में ये शेड्यूल वन का पार्ट है और साइट्स में भी अपेंडिक्स वन. नेक्स्ट इज हरस कन्वेंशन 1998. इट इज अ कन्वेंशन इन द कंटेक्स्ट दैट हाउ एनवायरमेंटल राइट्स एंड ह्यूमन राइट्स आर इंटरलिंक्ड. किस तरीके से एनवायरमेंट राइट और ह्यूमन राइट्स इंटरलिंक्ड है. इन द कंटेक्स्ट दैट इफ द एनवायरमेंट इज कंपैरेटिवली गेटिंग बेटर और द एनवायरमेंट उसको हम सेव कर रहे हैं, उसी के कंटेक्स्ट में आपके नॉट ओनली एनवायरमेंट सेव हो रहा है, आपकी ह्यूमन की लाइफ भी कंपैरेटिवली सेव हो रही है. उसको कन्वेंशन उसके रिगार्ड में है. पार्टीज कितने, 46 स्टेट्स आर पार्टीज एंड 47th है यूरोपियन यूनियन. ऑल द रेटिफाइंग स्टेट्स इन द यूरोप एंड सेंट्रल एशिया उन्होंने भी रेटिफाई किया हुआ है. लूनर लेक महाराष्ट्र में पाया जाता है. इट इज अ क्रेटर लेक दैट हैज बीन देयर. सेलाइन एंड अल्कलाइन लेक है, महाराष्ट्र में लोकेटेड है. बिकॉज यहाँ पे एक एस्ट्रॉइड का कोलिजन हुआ था जो धरती पे गिरा था, बेसिकली प्लेस्टोसीन टाइम के पीरियड, जिसकी वजह से ये हाइपर ब्लॉस्टी के कंटेक्स्ट में जब इम्पैक्ट हुआ क्रेटर का तो बहुत बड़ा खड्डा टाइप सा बन गया था. एंड दे आर बेसिकली वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट क्रेटर दैट आर बीइंग फाउंड, वन ऑफ द फोर नोन हाइपर ब्लॉस्टी इम्पैक्ट क्रेटर. इंडिया में एक है और तीन है आपको सदर्न ब्राजील में देखने को मिलते हैं. न्यूज में क्यों था, बिकॉज रिसेंटली द लेक हैज टर्न्ड पिंक और रेड ड्यू टू द लोअर वाटर लेवल एंड हाई सैलिनिटी. ये क्यों हुआ, बिकॉज ऑफ हेलो बैक्टीरियम एंड इंक्रीज्ड कार्बोनेट लेवल. हेलो बैक्टीरियम और इंक्रीज्ड कार्बोनेट लेवल की वजह से द लेक लूनर लेक इन महाराष्ट्र दैट इज बेसिकली क्रेटर लेक, वो कंपेरेटिवली उसका कलर पिंक या रेड हो गया. हेलो आर्किया माइक्रोब्स वर इंजेस्टेड बाई फ्लेमिंगोज, जो वहां पे बर्ड्स होते हैं. दीज माइक्रोब्स एक्टेड बेसिकली एज अ कलर रिच फूड फॉर द बर्ड्स. कलर रिच फूड था जिसकी वजह से बाद में उसी के कंटेक्स्ट में वो लेक का कलर भी थोड़ा पिंक हो गया था. नेक्स्ट इज ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल्स. इट इज अ पार्ट ऑफ द इंटरनेशनल ड्रैगन फ्लाई फेस्टिवल. कहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया, WWF इंडिया, बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी एंड इंडियन ड्रैगन फ्लाई सोसाइटी की था. एसोसिएशन किसके था, फॉर नेशनल बायोडाइवर्सिटी बोर्ड हो गया, UNEP, UNDP, IUCN, सेंटर फॉर एनवायरमेंट. किसके लिए, सो दैट वी कैन बी इन अ बेटर पोजीशन टू अंडरस्टैंड द अवेयरनेस एंड द इम्पोर्टेंस कि हमें ड्रैगन फ्लाई का क्या इंपॉर्टेंस है. नेक्स्ट इज सुरक्षा पोर्टल दैट हैज बीन देयर. Basically, it is a portal that has been developed at the national level. That what are the reasons ki human-elephant conflict kyun hota hai? Portal on human-elephant conflict. Or real-time information provide kar sake so that we can be in a position to better manage this conflict. Ki kahan pe animals move kar rahe, kahan pe humans ki movement hai. Ya usko hum kaise track karke rok sakte hai. And therefore, the problem can be reduced. Uske context mein suraksha portal very, very important. African elephant is listed as vulnerable. और अब Asian elephant की बात करते हैं तो IUCN category की list में इसको endangered माना जाता है. Africa वाला vulnerable है, Asia वाला is comparatively endangered in this regard. Ravikulam National Park कहाँ पे है, it is basically located in Kerala, located in Kannan Devan Hill Ranges in Kerala region. यहाँ पे कुरिंजी इंडिया के हाईएस्ट पीक साधन पार्ट की एनाई मुडी यहाँ पे है और कुरिंजी फ्लावर जो हर 12 साल के बाद ब्लॉसम होता है आपको इसी रीजन में पाया जाता है. नीलगिरी तहर भी यहाँ पे पाया जाता है. फिशिंग कैट इज बेसिकली नॉक्टुरल एक्टिव, दैट इज रात को एक्टिव होती है. इट प्रेज ऑन द फिश फ्रॉग क्रस्टेशियंस एक्सेट्रा. इट इज फाउंड इन द मैंग्रोव्स ऑफ सुंदरबंस रीजन, हिमालयन के फुटहिल्स में पाया जाता है. गंगा रीजन में पाया जाता है, ब्रह्मपुत्र रीजन और वेस्टर्न घाट्स में भी कंपैरेटिवली पाया जाता है. आपको क्या पूछा जा सकता है कि फॉर एग्जांपल फिशिंग कैट का स्टेटस क्या है, इट इज बेसिकली वल्नरेबल कैटेगरी में आता है और अपेंडिक्स टू साइट्स शेड्यूल्ड वन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कंटेक्स्ट में ये काफी ज्यादा सिग्निफिकेंस की इतनी जरूरत नहीं पड़ेगी.
अफ्रीकन चीता, इट वॉज न्यूज इन द कंटेक्स्ट दैट तीन अफ्रीका से तीन चीता उनको इंट्रोड्यूस किया था मैसूर जू में. मैसूर जू इज द सेकेंड जू जहां जहां पे अफ्रीका के चीता को इंट्रोड्यूस किया गया था. इससे पहले हैदराबाद वाले जू में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था. जब अफ्रीकन चीता की बात करते हैं, दे आर द बिगेस्ट, बिगर इन साइज एज कम्पेयर टू एशियाटिक चीता, और ये कंपेरेटिवली वल्नरेबल कैटेगरी में भी आते हैं IUCN रेड लिस्ट में. इंडियन गौर, टॉलेस्ट स्पीशीज ऑफ वाइल्ड कैटल दैट आर देयर, लार्जेस्ट एक्सटेंट बोवाइन, नेटिव कहां का है, साउथ एंड साउथ ईस्ट एशिया का पाया जाता है. इंडिया की जब बात करते हैं, नगलहोर, बांदीपुर, मसीनागुड़ी नेशनल पार्क फॉर एग्जाम्पल, एंड बी आर हिल्स में आपको वहां पर पाया जाता है. IUCN कैटेगरी में इट इज बेसिकली बीइंग कैटेगराइज्ड एज वल्नरेबल. ये टू द पॉइंट ही है न्यूज जो आपको करवा रहे हैं, इतना ही पता होना चाहिए. प्रोजेक्ट डॉल्फिन है, बेसिकली कंजर्व करना है रिवराइन और ओशनेटिक डॉल्फिन को. इंडिया का नेशनल एक्वेटिक एनिमल फाउंड इन कहाँ पे पाया जाता है, गंगा रीजन में, मेघना ब्रह्मपुत्र रिवर से आपको पाया जाता है. IUCN कैटेगरी है इसकी एंडेंजर्ड. आपको डेफिनेटली IUCN कैटेगरी हर एक चीज की पता होना चाहिए. So these were the important current affairs that are there, friends. Firstly, therefore, it comparatively becomes important. एक चीज आपने जो नोटिस करी होगी, I am covering it only to the point. कि ये एक directly straightforward question आपसे पूछा जा सकता है, और इसी straightforward question context में आपको आना चाहिए. When you are covering current affair and a current affair आप pre-perspective से cover कर रहे हो, it is important that इसको कॉम्प्रेहेंसिवली कवर करना है पहली बात, और फालतू इंफॉर्मेशन दूसरी बात आपको बिल्कुल इग्नोर कर देनी है. इफ यू आर कवरिंग इट टू एंड पॉइंट, देखो अगर ये पूरे का पूरा तीन है तो मेरे को लगता है अगर आपको उसको प्रिंट आउट लगे जो हम आपको इसको थोड़ा सा वर्ड क्या बोलते हैं उसको फॉन्ट साइज कम करके आपको देंगे, आपको 7-8 पेज में आपका कवर हो जाएगा. तो अगर पूरे का पूरा करंट अफेयर इन द मंथ ऑफ अगस्त कर रहे हो तो अप्रोक्सीमेटली 20 पेज में पूरे का पूरा प्रिंट टू द पॉइंट करंट अफेयर आपका कवर करवा दिया जाएगा. सेकंड थिंग, ऑन द अदर हैंड, इसके साथ ही जो करंट अफेयर ऑलरेडी कवर कर चुके हैं वो है सितंबर का. सितंबर का करंट अफेयर आप YouTube पे हमारा डाला हुआ है, वहां पे देख सकते हैं. अगस्त के करंट अफेयर की ये दूसरी क्लास थी. इससे पहले अगस्त का जब करंट अफेयर की बात करते हैं तो साइंस एंड टेक वाला पोर्शन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं. तो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, जब अगस्त की बात आती है तो साइंस एंड टेक वाला पोर्शन, पहला, दूसरा ज्योग्राफी, तीसरा एनवायरमेंट और चौथा पॉलिटी एंड आईआर, दीज फोर पोर्शंस हैव बीन कवर्ड. नेक्स्ट थिंग बेसिकली इन द रिगार्ड कि आपका सोसाइटी, आपका फॉर एग्जांपल कुछ अगर और इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट पोर्शन बचा है, हिस्ट्री को कुछ या कुछ मिसलिनियस इंडेक्स हो गया या कुछ सिक्योरिटी चैलेंजेस हो गए, सॉरी, दैट वुड बी कवर्ड बेसिकली इन द नेक्स्ट क्लास. तो नेक्स्ट क्लास फॉर एग्जाम्पल मोस्टली परसों होगी आपकी, तो उसमें ये पूरे का पूरा कवर करवा दिया जाएगा जो रिमेनिंग पोर्शन है. विल ट्राई टू फिनिश द मंथ ऑफ अगस्त परसों वाली क्लास में, दैट वुड बी कवर्ड, दैट विल बी ऑन 9th of January, तो इट वुड बी कवर्ड इन दैट क्लास. सेकेंडली, दिस इज द पुराना जो करंट अफेयर है वो मैं करवा रहा हूँ, फर्स्टली. सेकेंड थिंग, इसके साथ ही एज वी हैव ऑलरेडी टोल्ड इट टू यू कि 6:30 PM के ऊपर हम डेली करंट अफेयर करवा रहे हैं, डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस. इसको डेफिनेटली अटेंड करना है बिकॉज नहीं तो फिर दोबारा आपके ऊपर प्रेशर आ जाएगा दैट वी आर कवरिंग, फर्स्टली. सेकेंडली, 8 PM पे वी आर स्टार्टिंग ऑफ विद CSAT. CSAT के लिए टुडे इट वुड बी द फर्स्ट क्लास दैट वुड बी देयर. CSAT के लिए फर्स्ट क्लास होगी, डू अटेंड इट. और जिस तरीके से आपको कल भी बताया गया था कि उसके अटेंड के साथ साथ ही आपको फॉर एग्जाम्पल व्हाट यू शुड बी सॉल्विंग दोस क्वेश्चन, उसी क्वेश्चंस को आज ही सॉल्व कर लेना है. CSAT विल बी कवर्ड वेरी कॉम्प्रिहेंसिवली. हाँ, एक बात हमेशा ध्यान में रखो, नहीं मैं नहीं करवाऊंगा जी क्वेश्चन, थोड़ा सारा कुछ थोड़ा मैं करवाऊंगा, ना भी करंट अफेयर भी काफी ज्यादा है वो फिर मुश्किल हो जाएगा. दैट वुड बी कवर्ड, राणा सर हैं वो क्लास लेंगे, ठीक है. तो अटेंड दीज क्लासेस दैट आर देयर, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है. एंड इसके लिए प्रैक्टिस बिकम्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि प्रैक्टिस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है इस एस्पेक्ट की.
जैसे जैसे करवा रहे हैं वैसे वैसे आप प्रैक्टिस करते जाओ, सी सेट विल नॉट बी अ प्रॉब्लम। कॉन्टिन्यूसली अप्रोक्सीमेटली आपको टाइम टेबल दे ही दिया है, अप्रोक्सीमेटली एक मंथ में अप्रोक्सीमेटली 6 फरवरी तक विद टेस्ट एंड एवरीथिंग इट वुड बी कवर्ड कॉम्प्रिहेंसिवली। ठीक है, तो पहली वाली क्लास फॉर एग्जाम्पल 1:30 PM होती है, दूसरी क्लास 4 PM होती है, तीसरी फॉर एग्जाम्पल 6:30 PM डेली का न्यूज पेपर होगा, और चौथी क्लास फॉर एग्जाम्पल 8 PM सी सेट होगा। दिस इज नॉर्मली द शेड्यूल दैट इज। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच। सतिंदर सर का भी शेड्यूल कर दें, रुक तो जाओ, अरे सब कुछ होगा। तो इन्ना तो इस तो बाद तुहानू आपनू भी प्रॉब्लम हो जी जे ज्यादा क्लासेस हो गई। ठीक है, टाइम इज देयर, सफिशियंट टाइम इज देयर एग्जाम के लिए, आप उस तरीके कॉम्प्रेंसिवली कवर हो। ठीक है, थैंक यू वेरी मच, टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।